कॉपीराइटेड फ्री साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड करें? टॉप 3 वेबसाइट 100% सेफ एंड फ्री। गाइस, अगर आप भी कॉमेडी, मीम, रोस्टिंग या वीडियो बनाते हैं लेकिन मजेदार साउंड इफेक्ट आप नहीं ढूंढ पा रहे तो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि अगर आपने कॉपीराइटेड साउंड इफेक्ट का इस्तेमाल किया तो फ्यूचर में हो सकता है आपको कॉपीराइट क्लेम का सामना करना पड़ सके। इससे न सिर्फ आपकी वीडियो की कमाई पर असर पड़ेगा बल्कि आपकी कमाई किसी और के पास चली जाएगी और आप डिमोटिवेट भी हो सकते हैं। इसलिए इस वीडियो में मैं आपको सबसे बेहतरीन 3 वेबसाइट बताने वाला हूँ जहाँ से आपको 100% कॉपीराइट फ्री और साउंड और फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं बिना किसी भी टेंशन के। मैंने खुद सभी वेबसाइटों को यूज किया है और अच्छे से रिसर्च करके ये जानकारी आपके लिए लाई है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं टॉप 3 वेबसाइट को आपकी कॉमेडी वीडियो को और इंटरटेनिंग बना देगी। नंबर 1 वेबसाइट myinstants.com। इसके फीचर्स हैं अनलिमिटेड फनी मीम्स, रोस्टिंग साउंड इफेक्ट, आसान इंटरफेस, बिना लॉगिन के डाउनलोड ऑप्शन, कैटेगरी वाइज फनी, गेमिंग, मूवी, आज साउंड उपलब्ध। कैसे यूज करें? गूगल पर जाए, सर्च करें myinstants.com। वेबसाइट ओपन होते ही आपको ढेर सारे बटन दिखेंगे जिन पर क्लिक करने पर साउंड प्ले हो जाएगा। जिस भी साउंड को आप डाउनलोड करना चाहते हैं उस पर क्लिक करिए, डाउनलोड MP3 बटन दबाएं और हो गया डाउनलोड। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक कॉपीराइट डिस्क्लेमर जरूर लगाएं ताकि फ्यूचर्स में कोई क्लेम ना आ सके। वेबसाइट 2 mixkit.com। फीचर्स क्या है इसके? हाई क्वालिटी साउंड इफेक्ट बिना कॉपीराइट के, पूरी तरह फ्री। वीडियो कैटेगरी के हिसाब से साउंड। कैसे यूज करें? गूगल पर जाए, mixkit.co सर्च करें, वेबसाइट ओपन हो जाएगी और मेन्यू से साउंड इफेक्ट सेक्शन में जाए, सर्च में टाइप करें फनी या आपकी जरूरत की कोई भी कैटेगरी, रिजल्ट में पसंदीदा साउंड चुने, डाउनलोड आइकन पर क्लिक करें और साउंड आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। व्हाई इट इज ग्रेट। मिक्सकिट पर आप बिना किसी क्रेडिट दिए साउंड इफेक्ट यूज कर सकते हैं, यानी कि ये पूरी तरह सेफ फॉर यूट्यूब है। वेबसाइट नंबर 3 pixabay.com। फीचर्स क्या है? क्रिएटिव कॉमन 0 CC लाइसेंस के साथ में लाखों ऑडियो, वीडियो और इमेजेस फ्री, हाई क्वालिटी साउंड। कैसे यूज करें? सर्च करें pixabay.com। ऊपर मेन्यू में साउंड इफेक्ट सेक्शन में जाए, सर्च बॉक्स में टाइप करें फनी साउंड इफेक्ट। जितने भी साउंड इफेक्ट आए उनमें से आपको जो भी पसंद आए उसे प्ले कर ले, डाउनलोड बटन पर क्लिक करें। पिक्साबे खास क्यों है? यहाँ हर साउंड CC लाइसेंस के साथ में है, यानी आप इन्हें किसी भी कमर्शियल प्रोजेक्ट में भी फ्री में यूज कर सकते हैं। कॉपीराइट डिस्क्लेमर क्यों जरूरी है? अगर आप किसी भी वेबसाइट के साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करते हैं तो कुछ केस में डिस्क्लेमर देना जरूरी होता है। डिस्क्लेमर क्या है? ऑल साउंड इफेक्ट यूज्ड इन दिस वीडियो आर रॉयल्टी फ्री एंड लाइसेंस अंडर क्रिएटिव कॉमन्स और डाउनलोडेड फ्रॉम कॉपीराइटेड फ्री सोर्सेस। अगर आप चाहे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यह डिस्क्लेमर कॉपी करके यूज कर सकते हैं। कंक्लूजन क्या है? तो गाइस ये थी 3 बढ़िया वेबसाइट जहां से आप कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। अब आपके वीडियो होंगे और भी ज्यादा एंटरटेनिंग, प्रोफेशनल और सेफ। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं आप सबको सबसे बढ़िया वेबसाइट कौन सी लगी। मिलते हैं गाइस अगली अमेजिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे भारत।